अस्सलाम वालेकुम जी, मैं जी अशरफ प्लम्बर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ न्यू काम के साथ। ये जी 12 लीटर वाला गोल्डन फ्यूजी का गीज़र है। ठीक हो गया जी। इसकी तारें जो है वो चूहों ने काट दी थी, सेंसर वगैरह की सारी। इसके सेंसर वगैरह जो है नए डाले हैं, इसकी सर्विस वगैरह की है। यह बिल्कुल एक्टिवेट है, बिल्कुल ज़बरदस्त काम कर रहा है। ठीक हो गया जी। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगा, हमारी वीडियो को लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल है तो वो आप हमारे साथ कमेंट्स करें। शुक्रिया।